दिखा दीजिए, 4 ml लिखा हुआ उसमें। 4 ml। हाँ 4 ml, मैं बोल रहा हूँ 4 ml 6 घंटे में दिया। दिन में 4 बार। हाँ 4 बार। आपका बच्चा, सुनिए मेरी बात, बताइए। आपका बच्चा कितने साल का है? अंदाज करोगे, आपका बच्चा 6 साल का है। उसका वजन यदि 18 किलो है, 18 किलो, आप भी भोपाल में किसी भी पीडियाट्रिशियन से बात कर लीजिएगा, मैं यहाँ बैठ के बोल रहा हूँ। पर केजी बॉडी वेट पैरासीटामोल 10 मिलीग्राम से 15 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट से दिया जाता है। 6 आवरली उसका डोज रहता है।